So do you also like to watch Korean drama? So have you seen this drama? Weightlifting Fairy Kim Bok-joo and Dr. Romantic and many more. You might also know about Lee Sung-kyung too. So do know the price of her bracelet that she is wearing. It cost around 6,299. अरे कहना क्या चाहते हो? I have found a same bracelet in meesho at low price. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Do you know it is also worn by one of the BTS member? You will get to know in the video. तो चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। यह बिल्कुल वैसा ही दिख रहा है जैसा कि फोटो में दिया गया था। ब्रेसलेट का बेल्ट रोज गोल्ड प्लेटेड का है। ब्रेसलेट का मटेरियल स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है और ब्रेसलेट की क्वालिटी एकदम अच्छी है। और जिस चीज के लिए आपने इतना वेट किया है, आप ध्यान से देखिए जिमी के ब्यूटीफुल हाथों पर। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल।